जैनन प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। जैनन आपका फ़ोन कब से बज रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। जैनन प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल नेम पॉइंट टीवी। कैसे हैं आप लोग। जैनन ने मुझे कमेंट में बताया था कि मेरे नाम की रिंगटोन लेकर आएँ, तो मैं आज लेकर आ चुका हूँ आपके प्यारी से नाम की रिंगटोन। तो जैनन के जैसे कि स्पेलिंग आपने कमेंट बॉक्स में बिल्कुल दुरुस्त बताई थी, इसके स्पेलिंग होती हैं JANAN जैनन। जी हाँ, इसी तरह आप भी अपना नाम के स्पेलिंग जो भी आपका नाम हो जैनन की तरह बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नई वीडियो।